बैठ पास तेरी रूह में उतर जाऊं। अबे शर्म कर लो चचा, रूह निकलने की उम्र में रूह में उतरने की बात कर रहे हो। पागल तुझे मैं कर दूंगी, पागल तुझे मैं कर दूंगी। चचा तो पागल हो या ना हो, लेकिन इनको देख देख के मैं जरूर पागल हो जाऊंगा। बेंचुद क्या बिगाड़ा है हमने तुम्हारा? साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।